ई खसियन सार तो बढ़ते जाता बाटे, का करी। अच्छा दिया एक ठो टॉनिक दी है बाटे पिए के, तो उस सरवा बोले बाटे कि राती में पिए। कब रात होई दादा कब पियब। अरे दादा हमरे तो औते रहा कुकुर खांसी, ये तो सरहुआइनियो खाएगा कुकुर खांसी, वना हो खांसत ही लागत था वायरस फैलेगा घर भर में। अरे दादा रे बहुत खसिया आवत बा हमार दीदी, ले चलो कौनो डॉक्टर का दिखाई दियो। हे झिनकनुआ पप्पा, ले चलो कौनो हॉस्पिटल में भर्ती करो हमरा बहिनिया का। देखा देखा कितना किसके खांसी आवत बा करे। अरे झिनकनुआ माई, अब्बा डॉक्टर का लगे लेके चलो, तब्बा कितनी टनी निकाल ली है, यही नाते कही था। तनी रुको, रात होवे दियो और तो टॉनिक लेके आए हैं, अब्बा वह पियाए दियो, अब ठीक हो जाई हैं। आयुर्वेदिक टॉनिक हुआ बहुत अच्छा है, लाए हैं ना। रुको सरवाइन रुको, रतिया हुआ दियो टॉनिक ऐसा लाए हैं ना कि वैसे तोहर खूना बाढ़ी मोटाई के गांजर भई जाबू। तनी रुको रुको तनी भर। अरे झिनकनुआ माई, अरे छेदी काका कह रहे राती के आवे का ऐजो नहीं। छेदी रखते अभी और बुढ़ाओ बड़ा डॉक्टर बन गई का, बता दो कहां गए रखे आया। देखो यही खटियों नीचे रखे हैं, ले लो पियाओ। बाद में कौना साइड इफेक्ट हुई ना तो हमें ना बोली मोटको। तू तो कहता है आयुर्वेदिक हो दवाइया, तब कैसे नुकसान करी। हाँ ये तो बतिया तो सही है, आयुर्वेदिक है तो पियाओ, क्या करे पियाओ। लाओ दादा अपनी बहनी का ये पियाई दी दादा, और बहनी खसिया जल्दी से ठीक आई जाए। हले पी ले, हले अब ठीक हो जावे, चंगी हो जावे। ले पी ले, ले पी ले। तब का ढक्कन पी दीदी दवाइया, का ढक्कन पिए हो दवाइया। इतना बताइले ना ही छेदी चाचा की कितना पिए खा पियावे खा, तो पिया जा तू अपने हिसाब से। ले बहनी ले पी ले, जितना तेरे खांसी आवत बा वही हिसाब से पी ले। अरे सरमाइन कुल पी जाबू का, अरे रह दियो हमरो खरती हो। अरे सरमाइन कुछ हुआ बका बच्ची दवाइया फायदा करत बा। अरे दीदी रुको, पिए दियो। अरे सरमाइन संभाल के पियो हो, संभाल के। मजा आई गए। मटकी ढौला रवा और लारे एक बोतल। अरे है बनी है, हम तो दीदी हुई रे, तो दीदी मोटकी नहीं। अरे लागत है सरमाइन का नशा वसा तो नहीं होई का दवाइया पी कर। अरे बाप रे बाप, ये क्या हुई गा, मार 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 नचतिया। अरे बाप क्या हुई गा का। अरे दादा फुल दी समूहा। अरे सरमाइन ये क्या कर रही है, बहने मारा था बनवरिया। अरे हम तो जीजा हुए रे, तो जीजा हमें खरीदे चाट चाउमीन ना लौटे ना। रुको तो का बताए था, रुको बनवरिया दाई जरा पुताऊ। ले घटाओ खा ले था, लेबे कि नहीं हमरा खट्टी चाट चाउमीन है, लेबे कि नहीं, छेबे कि नहीं चाट चाउमीन दे। हां आज हमें फुलकी चाहिए, आज हमें कुल चाहिए, ये बाटा लौट चाहिए दवाइया, लेबे ना रे बनवरिया। अरे का होई गे सरमाइन तू है। अरे है मटकी एकरा चुराई नो लाइव लसली जा, वो जा बुलाओ लेके आओ, झरवाए का रे एकरा चुराई लाइव लसली दादा रे दादा।